प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज हम बताएंगे सपने में चिड़िया देखना। चिड़िया देखने का क्या फल होता है, कृपया आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सपने में चिड़िया देखना एक बहुत ही अच्छा शुभ सपना माना गया है। इससे ही होगा कि जो भी आप नया काम शुरू करने जा रहे हैं उस कार्य में आपको सफलता मिलेगी। और अगर सपने में आप बहुत सारी चिड़िया भी देखते हैं तो वो भी बहुत ही अच्छा शुभ सपना माना गया है। इस तरह से सपने में चिड़िया देखना एक शुभदायक सपना है। दोस्तों इस जानकारी के लिए आप लाइक कमेंट ज़रूर करें। जय श्री राम।